आज आए हम झारीपानी। यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे गाड़ी का लास्ट रखने की जगह है। इसके आगे पूरा लैंडस्लाइड हो रखा है, तो रास्ता तो पूरा टूटा हुआ है। आपको यहाँ से फॉल दिखेगा नहीं, वो जंगल के पीछे है, तो है वो लोग। तो ये भाई साहब लैंडस्लाइडिंग एकदम नेक्स्ट लेवल की हो रखी है, तो वो भी भाई क्रॉस करने जा रहा है। और मैं आज ये वाइट शूज़ लाया हूँ भाई ने बताया नहीं कि इतनी सब ट्रैकिंग वगैरह करनी है यहाँ पे। ओह अबे भाई ये पकड़ ले यार भाई ये नहीं हो पाएगा भाई, होल्ड करो या अब कहाँ से आना था? कहीं से भी आ जा, यहाँ से आ जा, नीचे से आ जा, यहाँ से आ जाओ ऊपर। पकड़ ले यार चश्मा में उतारना पड़ा। और यहाँ से कर जाते हैं। ये है इस बार काफ़ी लैंडस्लाइडिंग हो रखी है यहाँ पे, तो इस वजह से ट्रैकिंग का मज़ा दुगना हो चुका है। कैसा मज़ा आया? बिल्कुल आइडिया नहीं दिया कि पहले ट्रैकिंग भी करनी है, मैं बोलता ना करता। उन्होंने जीन्स में नहीं आता है, जीन्स में आता, लोअर में आता, जैकेट वैकेट सब घर में छोड़ देता। चलो कोई बात नहीं, यही मज़ा है, देखते हैं हम। इसी का तो नाम भाई है ये रोड जिंदगी। यार लग रहा है तुझे, मुझे लग रहा है बस पहाड़ शुरू हो गए अब। देखा तो रोड थी वो पहाड़ बन चुके हैं। हम जाकर हैं झाड़ीपानी। झारीपानी, हाँ झाड़ीपानी मतलब वहाँ पे है क्या, मतलब फॉल है। अच्छा फॉल है, बहुत प्यारा। क्या फर्स्ट एक्सपीरियंस है ना। फर्स्ट एक्सपीरियंस है, और फर्स्ट एक्सप्रेशन भी कैप्चर कर पाएगा तू। पर यहाँ पे मतलब ये रोड साफ क्यों नहीं करी, मतलब ये बेकार टूरिस्ट डेस्टिनेशन होगा इसका मतलब। तो अभी वर्क चल रहा है ना भाई यहाँ, मतलब पहले काफ़ी अच्छी रोड बनाई हुई थी, लेकिन फिर वक्त के साथ लैंडस्लाइड के साथ टूटती गई। तो ये भी होगा ना, टूरिस्ट भी बहुत तो कम आते होंगे, बहुत कम लोगों को ही पता है। जैसे मुझे ही जो कितना घूमते हैं इसका मतलब ज़्यादा नहीं घूमता मैं, इससे ही पता चलाता है। हाँ तो यहाँ गाड़ी लाना बहुत दिक्कत भरा काम है। और बीच से जब भी हम आते हैं तो बीच से पार कैसे कराएगा? पहले की बात कर रहा हूँ, पहले भी नहीं हुआ करता था।
तुझे वो तो करनी पड़ेगी। अबे भयंकर हो। अबे ज्यादा गहरा है क्या यहाँ? with the lights. Together we could chase the sun tonight. Let me take you for a ride. Ooh.
all